हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल BS ऑनलाइन मेडिसिन में। आज के वीडियो में हम जानेंगे बेटनीसोल इंजेक्शन के बारे में, जिसका मुख्य यूज़ एलर्जी, दमा और कैंसर के इलाज के लिए किया जाता है। इसके अलावा बेटनीसोल इंजेक्शन के और भी बहुत सारे प्रयोग हैं, जिनके बारे में हम आगे वीडियो में जानेंगे। वीडियो में हम जानेंगे इसका प्राइस क्या है, किन किन बीमारियों में यूज़ किया जाता है, इसे लगवाने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, किन लोगों को यह इंजेक्शन नहीं लगवाना चाहिए और क्या प्रेगनेंसी में यह इंजेक्शन लगवाया जा सकता है। संपूर्ण जानकारी लेने के लिए वीडियो को पूरा देखें और यदि चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आइए सबसे पहले इंजेक्शन के बारे में जान लेते हैं। यह इंजेक्शन एक स्टीरॉयड दवा है। इसके अंदर एक ही साल्ट डाला होता है, बीटा मैथासोन। अगर प्राइस की बात करें तो 4 से 5 रुपए में 1 ml एम्प्यूल का एक इंजेक्शन मिल जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब जानते हैं इसके यूज के बारे में। अगर किसी को कोई एलर्जिक रिएक्शन हो, जिसमें स्किन एलर्जी हो, सोराइसिस हो, खुजली हो, एक्जिमा हो, आँखों की एलर्जी जैसे आँखों की सूजन, पलकों की सूजन, आँखों का लाल हो जाना, आँखों में खुजली आना, छींकें आना, कोई डर्मेटाइटिस समस्या हो, तो बेटनीसोल इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है। इसके साथ कोई ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो, जैसे दमा हो, श्वास लेने में तकलीफ़ हो रही हो, खांसी हो, जुकाम हो, गले में दर्द हो, तो भी आप बेटनीसोल इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हो। इनके अलावा अगर कोई इन्फ्लामेटरी डिजीज़ हो, जैसे जोड़ों में सूजन आ गई हो, आँखों में या पलकों में सूजन आ गई हो, इसके साथ अगर किसी को गठिया से संबंधी कोई प्रॉब्लम हो, जैसे जोड़ों में दर्द हो, तो उनके लिए भी यह इंजेक्शन काफ़ी फ़ायदेमंद है। इन सभी के अलावा अगर किसी को कैंसर जैसी घातक बीमारी हो, तो उनके लिए भी यह इंजेक्शन फ़ायदेमंद माना जाता है। अब बात करते हैं, क्या बेटनीसोल इंजेक्शन का यूज़ प्रेगनेंसी में किया जा सकता है या नहीं। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन का यूज़ आमतौर पर प्रेगनेंसी में नहीं किया जाता, बट कुछ परेशानियां या कॉम्प्लिकेशन ऐसे होते हैं जिनमें प्रेगनेंसी के दौरान यह इंजेक्शन लगाया जाता है, जैसे प्री टर्म लेबर। प्रेगनेंसी के दौरान प्री टर्म लेबर एक तरह का कॉम्प्लिकेशन है जिसे आम परेशानी समझा जाता है। किसी भी कारण प्रेगनेंसी के 32 सप्ताह से 35 सप्ताह से पहले शिशु के जन्म की स्थिति होना या शिशु के शारीरिक अंगों का विकास ना हो पाना, ऐसी स्थिति होने पर गर्भावस्था के दौरान बेटनीसोल इंजेक्शन डिलीवरी के समय दिया जाता है। ऐसी कंडीशन में डॉक्टर्स डिलीवरी के 24 घंटे पहले या गर्भावस्था के 34 सप्ताह के पहले बेटनीसोल इंजेक्शन देते हैं। इसके अलावा कुछ और भी ऐसी स्थितियां होती हैं जिसमें इस इंजेक्शन का यूज़ किया जा सकता है। इसलिए यदि आप प्रेगनेंसी में इस इंजेक्शन को लेना चाहते हो तो बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। अगर डोज की बात करें तो इसका डोज बीमारी और मरीज की वर्तमान स्थिति से अलग अलग होगा, बट यदि इसके नॉर्मल डोज की बात करें तो 1 ml एम्प्यूल का एक इंजेक्शन डेली लगाया जा सकता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, क्योंकि यह एक स्टीरॉयड है, इसलिए इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे इलेक्ट्रोलाइट असंतुलन हो सकता है, संक्रमण होने का खतरा बढ़ सकता है, त्वचा पतली पड़ सकती है, हड्डियां कमज़ोर हो सकती है, जिससे हड्डी फ्रैक्चर होने का खतरा बढ़ सकता है, बीपी बढ़ सकता है, त्वचा पे निशान पड़ सकते हैं, कब्ज हो सकती है, त्वचा सूखी हो सकती है और मुहासे भी हो सकते हैं। या फिर इनके अलावा अगर आपको कोई और भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ही अपने डॉक्टर को बताएं, जिससे कि फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब बात करते हैं, यह इंजेक्शन किन लोगों को नहीं लगवाना चाहिए। अगर कोई लीवर पेशेंट हो, किडनी पेशेंट हो, किसी को हार्ट समस्या हो, किसी ने अल्कोहल ले रखी हो, कोई महिला प्रेग्नेंट हो या कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर हो, तो उन्हें बिना डॉक्टर की सलाह के यह इंजेक्शन नहीं लगवाना चाहिए। दोस्तों, यह तो थी बेटनीसोल इंजेक्शन के बारे में जानकारी। यदि आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें
और यदि आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।